नमस्कार नाशिकमध्ये मागच्या काही काळापासनं बिबट्याची दहशत असल्यामुळे बिबट्या आला रे बिबट्या आला असा सगळा प्रकार आणि खेळ सगळा चालू आहे नाशिक शहरात अफवांचा बाजार खूप जोरात आहे आणि त्याच्यामुळे नागरिकांमध्ये संभ्रम आणि भय याचं मोठं आपल्याला जे अनुभव घेताना मिळतोय विशेषतः गंगापूर रोड परिसरात ज्येष्ठ नागरिक महिला आणि लहान मुलं यांना घराबाहेर पडतानासुद्धा भीतीचं वातावरण आहे आणि या सगळ्यामधून मोठ्या अफवा पसरत आहेत लोकांमध्ये व्हॉट्सअपवर सारखे मेसेज येतात की इथे बिबट्या दिसला तिथे बिबट्या दिसला आणि या सगळ्या प्रकारामुळे जे नाशिकमध्ये संभ्रम आहे तर ते संभ्रम दूर करण्यासाठी आपल्याला कुठल्या तरी नॉलेज असलेल्या माणसाला भेटण्याची गरज आहे आणि आपल्याला ते समजून घेणं गरजेचं की बिबट्या ॲक्च्युली शहरामध्ये काय येतो बिबट्या हा वन्यजीव आहे तर बिबट्या वन्यजीव असून शहरात काय येतो तो शहरात आल्यानंतर शहरात येत त्याची येण्याची पद्धत काय आणि आलं तर थांबतो का बरं आणि परत कसा जातो हे सगळ्या गोष्टी आहेत तसंच बिबट्यामुळे आपला किती धोका आहे आणि बिबट्या माणसावर हल्ला कसा करतो का करतो हे सगळ्याच गोष्टी आहेत तर बिबट्याला वन वन्य क्षेत्र सोडून शहराकडे का यावं लागतं इथून इत इथपासून ते बिबट्या आपल्याबद्दल बिबट्याशी आपण कसं सामोरा जायला पाहिजे या सगळ्या संदर्भात आपण आता आज मार्गदर्शन घेण्यासाठी आपल्याबरोबर आहेत नाशिकमधील ज्येष्ठ पर्यावरण तज्ज्ञ आणि वन्यजीव अभ्यासक रमेश अय्यर सर तसंच अरुण अय्यर म्हणून आपल्याबरोबर आहेत ते आहेत ॲक्टिव्ह वाइल्डलाईफ रेस्क्यूअर म्हणजे वन्य विभागाबरोबर बऱ्याच वेळा ते रेस्क्यूमध्ये काम करतात आणि वन्यजीवनबद्दल त्यांचाही अभ्यास दाणगा आहे तर आपण या दोघांकडून समजून घेण्याचा प्रयत्न करू की या सगळ्या बिबट्या विषयाबद्दल आपल्याला जे संभ्रम आणि थोडंसं नॉलेजची कमतरता आहे ही सगळी भरून काढण्याचा प्रयत्न करू अय्यर सर आप मुझे कि ये जो नासिक में सावरकर नगर मी बिबट्या था उस दिन हमने देखा सैकड़ों की भीड जमा होई की और वो सैकड़ों की भीड़ जब एक बिपटा के सामने जमा हुई तो बिपटा पैनिक हो गया ऑब्वियसली और उसने लोगों को भी अटैक किया उसमें काफ़ी लोग एक तरीके से इंजर्ड हो गए कुछ लोग डंडे लेके उसके पीछे भागे और फिर वो डंडे लेके भागे उनके ऊपर भी बिपटिया ने हमला किया कुछ लोग कैमरा लेके उनके पीछे भागे शूटिंग करने को और न्यूज़ देने को और वो ब्रेकिंग न्यूज़ करने का कोशिश किया और उसमें भी इंजोर हुए लोग तो ये सब जो हमने देखा उसमें एक नासिक के जो कॉमन मैन है उसके मन में एक दहशत है डर है और दुख भी है कि इस तरीके से कुछ लोग अच्छे इंजर्ड है यंग लोग थे वो इंजर्ड है वो आज दो चार महीने बेड रिटर्न रहेंगे आउट ऑफ सर्विस रहेंगे ये सब जो चीज़ें है और ये सिचुएशन हमेशा नासिक में हम देखते कि सावरकर नगर एक जो पॉश एरिया है यहाँ बिबटे आया करके हमको पता चला तो लेकिन बहुत बार हम देखते हैं कि आउटस्कर्ट्स में बिबटे आता ही रहता है और कुछ ना कुछ उसका इनकाउंटर लोगों के साथ होता रहता है ये सिचुएशन हमेशा आती रहेगी नासिक में तो ये आप थोड़ा बताइए कि क्या है ये सिचुएशन देखो जो आज बोला जाता है बैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट क्यों हो रहा है हमारे आसपास के जंगल कम होते जा रहे हैं वो एक रीज़न है दूसरा रीज़न जंगल कम होते जा रहे हैं तो जंगल में जो बिब्ट को खाने वाला चीज़ है जैसा डुक्कर हो हिरन हो ये भी कम होते जा रहे हैं तो बिपटिया का नेक्स्ट फूड क्या है कुत्ते कुत्ते कहाँ मिलेंगे या गाय के बछड़े कुछ हो गए ये सब सिटी में है तो उसको कभी खाना के लिए या पानी के लिए सिटी में आना पड़ता है क्योंकि इनका जो जंगल में थी ये सब सुविधा वो हमने नष्ट किया तो जैसा वो सिटी में और नासिक में ये कुछ नई बात थी है। ये पहले बार आप लोग बोले बिपटिया बिपटिया बिबिया तो ये हम से आ रहा है नासिक के अंदर आ रहा है लेकिन वो कब आ रहा है और रात को आता है किसी प्राणी को उठाता है जो उसका खाना है और वो चला जाता है किसी दिन नहीं मिल गया उसको कुछ तो रुक जाता है तो उसका मतलब नहीं कि वो किसी को किसी के ऊपर हमला करना है बिपट जो है वो रात को ही आने वाला है रात को ही आने वाला है नॉकटर्नल एनिमल बोलते हैं और रात को हंटिंग करता है इसके लिए आपको वो दिन में नहीं दिखता है और रात को जब ये आता है ये सब हम सोए रहते हैं वो अपना काम करके चला जाता है तो वही मैं बोल रहा हूँ किसी दिन रुक गया उसका मतलब नहीं कि वो अपने मारने आया है वो इंसान को कुछ मार देने वाला है वो अपने से जो छोटा जानवर है उसके ऊपर ही हमला करता है वो तो इंसान के ऊपर बिना कारण हमला नहीं करेगा कोई इडियट है लकड़ी लेके उसके पीछे भागेगा ये बिल्ली या कुत्ता नहीं कि लकड़ी लेके एक बिबटिया के पीछे भागो तो सेल्फ डिफेंस में वो अटैक करेगा और वो अटैक गंभीर होगा ये काम कभी भी नहीं चलता कबीबी बिबट्या हे अत्यंत चपळ असा प्राणी आहे आणि त्याला दादा भाऊ असे सगळे लोक कळत नाही त्यामुळे जर त्याच्यावर कोणी आपण काठी घेऊन हल्ला केला तर बिबट्याला स्व सो, स्वसंरक्षणार्थ सो आपल्यावर हल्ला करणं भाग आहे अशी परिस्थिती आहे आपण त्याला उलटं समजतो तशी परिस्थिती नाही आहे आणि दुसरं जे सरांनी सांगितलं की हा रात्री येणारा प्राणी आहे रात्री येऊन बऱ्याच वेळा तो शहरात येतो निघून जातो पण कधी कारणाने त्याचा रस्ता चुकला किंवा काही झालं तर तरच तो आपल्या शहरात सापडतो तर सर अशा प्रकारे जे बिबट्या येतो शहरात अशावेळी नागरिकांमध्ये सगळ्यात पहिले नागरिकांनी काय केलं पाहिजे सर्वात पहिला नागरिकांचं काम आहे वन नाईन टू सिक्स वन विभागाला इन्फॉर्म करायचं दुसरा कोणालाही इन्फॉर्म नाही करायचं वन विभाग नाशिकमध्ये एकदम ॲक्टिव्ह आहे वाडेकर सारखा आर एफ ओ हो आहे आपल्याकडे नाशिकमध्ये जे इंडियामध्ये मॅक्झिमम नंबर बिबट्यांना धरलेला माणूस आहे किती बिबट्या धरले असल्यास हा एकशे पन्नास दीडशेपर्यंत आहे त्यांच्या मला आठवण आहे आणि ते खूप सिव्हिलियन्सला पण ट्रेन केलेलं आहे जसं अभिजित महाले आहे खूप रेस्क्युअर्स ॲनिमल रेस्क्युअर्सला फॉरेस्ट गार्ड पण आहे सिव्हिलियन्स पण आहे यांचं एकदम चांगला टीम आहे सावरकरनगरमध्ये पण त्या दिवशी हे सहा माणसांनी धरलं ते तीन हजार माणसे जे आले ते धरले ना बिबट्याला सगळ्यात पहिले आपण सामान्य नागरिक म्हणून आपल्याला फार आपण अभ्यास नसतो वन्यजीव कसे वागतात वन्यजीवांचा अभ्यास नसेल तर आपण कुठलंही नवीन काही त्याच्यात धाडस किंवा आत्तायीपणा न करता आपण सर्वांनी एकच पाऊल उचललं पाहिजे की वन नाईन टू सिक्स ही जी आपल्या वन विभागाची हेल्पलाईन नंबर आहे या हेल्पलाईन नंबरवर फोन केला आणि आपलं कर्तव्य पार केलं पाहिजे आणि आपण सावधानता म्हणून बिबट्या बसून आपल्याला अंतरावर थांबलं थांबायचा प्रयत्न केला पाहिजे सर आपने जो बताया वन विभाग को फ़ोन करना चाहिए तो हमने देखा है कि सरकारी किसी ऑफिस को कहीं फ़ोन कर देकर उसका रिस्पॉन्स रेट अच्छा नहीं रहता तो वन विभाग का इस नासिक का आपका अनुभव क्या है देखो वन विभाग फायर ब्रिगेड जैसा है वो टाइम पे आ जाता है जल्दी आ जाता है और वो सिटी में ज़्यादा दूर दी त्रिमक रोड में ऑफिस है सी में ऑफिस है और उनका जो जो ठिकाना है ना इवन रूरल एरिया में छोटे छोटे ऑफिस है उन लोग गियर्ड है 1926 पे एक्शन जल्दी होती है ऐसा नहीं है क्योंकि हम लोग भी उनके साथ काम करते हैं हमने बहुत बार खुद बुलाया है क्योंकि 1926 का सिर्फ एजुकेशन पब्लिक में नहीं थी वो अभी करने की ज़रूरत है जैसा हमको बचपन से मालूम है 100 करेंगे तो पुलिस है 101 करेंगे तो फायर ब्रिगेड है तो ये 1926 का अभी ये जो सिचुएशन आई है नासिक में तो 1926 के बारे में लोगों को पता चलना सबसे जादा म्हणजे सगळ्यात महत्त्वाचं म्हणजे आपण वन नाईन टू सिक्सवर फोन केला की आपण नागरिक म्हणून आपलं कर्तव्य पार पाडलं असं समजायला हरकत नाही आणि बिबटा आले में खूब मोटे पैनिक करे की गरज नहीं पर सर ऐसा भी होता है कभी अभी जब हम अभी जो सिचुएशन है कि लोग मॉर्निंग वॉक को जाने से थोड़ा डर रहे स्पेशली सीनियर सिटीजन से तो स्कूल के बच्चे जो जाते हैं उनमें थोड़ा सा पेरेंट्स पर डर का माहौल है कि बच्चे छोटे हैं तो उनको आप जैसा बोले कि बिब्ट छोटे एनिमल्स पर अटैक करता है तो उनमें वो थोड़ा सा दहशत का माहौल है तो ऐसा सिचुएशन अगर मेरे मैं अगर जा रहा हूँ वॉक करते और मैं या मेरे पसंद एक दो ही लोग हैं ऐसे सिचुएशन में अगर बिबटा सामने आए तो हमको क्या प्रिकॉशन लेना चाहिए क्या रिएक्शन हमारा होना चाहिए यूजुअली लेपर्ड बहुत शाई एनिमल होता है शाई नॉक्टर्नल एनिमल इसका मूवमेंट का टाइम होता है सुबह से लेकर सुबह अर्ली मॉर्निंग और रात में तो ये जो अर्ली मॉर्निंग वॉक वाले लोग हैं उनको एनकाउंटर हो सकता है बिपटिया कभी सामने से अटैक नहीं करेगा अनलेस प्रोवो उसको आप मारने जाओ या कुछ करने जाओ सेल्फ डिफेंस पे वो अटैक करेगा तो अगर आपको ऐसा दिख जाता है लेपर्ड है तो वहीं पे रुक जाना है या धीरे धीरे पीछे जाना है उस वो अपना रास्ता चले जाएगा उसके लिए हम नए हैं बट ये बहुत ही अडेप्टिव कैट होता है बिबटिया तो उसको पता है कि सिटी लिमिट सिटी में कैसे रहना है कैसे नहीं रहना है या बहुत सारे इंसिडेंट्स हुए जहाँ पे ह्यूमन और बिबटिया साइड बाय साइड और समझाई ही नहीं है वहाँ पे तो बट अगर आप जैसे उस दिन हुआ वहाँ रेस्क्यू बहुत सिंपल हो जाता था फॉरेस्ट अपना काम कर रही थी पुलिस अपना काम कर रही थी लोगों ने नासिक के डिफ़िकल्ट किया है वो रेस्क्यू उसको भगाया उसको डांट करने के बाद वेट करना चाहिए था उसको सेटल डाउन होने बट लोग आ, अपना व्हाट्सएप स्टेटस और फोटो वीडियो शेयर करने के पीछे इट बिकेम अ डिफिकल्ट रेस्क्यू दूसरी बात वहाँ जो भी जाते हैं वो लोग एजुकेटेड लोग हैं जिनको पता है वो वाइल्ड एनिमल कैसे रिएक्ट करेगा वहाँ जाके अगर आप जाओगे वो कभी भी अटैक कर सकता है प्रो वो एंड बिब्ट का जो यूजुअल रूट्स है ये ये पता है नासिक में जैसे बोला पहले उनके एरियाज़ में हम गए हैं तो वो लोग यहाँ आ रहे हैं ऐसा नहीं बोल सकते उनके एरिया में हम हैं इसीलिए वो लोग लेकिन अगर आ, ऐसा सब, समझ लीजिए मैं कल मॉर्निंग वॉक पे गया सामने बिपटिया आ ही गया और मुझे आप जितना एक्सपर्टीज ने कॉमन मैन है तो मुझे इमीजिएटली क्या रिएक्शन करना तो आपका रिएक्शन अगर क्लोज है या तो आप रुक जाइए और पीछे जाइए तो यूजुअल ह्यूमन टेंडेंसी होगा कि आप भागने लगोगे या तो बहुत ज़्यादा ये नहीं करके रुक के या खुद को एकदम बड़ा प्रोजेक्ट कीजिए बिब्ट बड़ा क्यों प्रोजेक्ट करना चाहिए क्योंकि बिब्टिया जो भी अटैक करता है वो आई लेवल पे करता है तो उसका जो आई लेवल तक जो चीज़ है उस पर वो नेचुरली अटैक करता है बट आई लेवल के ऊपर कोई चीज़ रहती है तो उसको लगता है ये अपने से बड़ा है तो वो थोड़ा खुद शाई होता है वो शाई एनिमल ही है तो पीछे जाता है डर के तो बड़ा प्रोजेक्ट करके अगर आप दो ग्रुप में हैं या आप मॉर्निंग वॉक चल रहे तो तालिया बजा के बातें कर, कर के भी आप जा सकते हो तो अगर वो रहेगा इट विल अंडरस्टँड की लोगों का मूवमेंट है वो भाग जाएगा तो ये इम्पॉर्टंट याच्यात महत्त्वाचं म्हणजे बिबट्या हा आपल्यापेक्षा आकारने लहान असलेल्या प्राण्यांवरच हल्ला करण्याची शक्यता सगळ्यात जास्त आहे त्याच्यामुळे आपण आपला आकार जर वाढवला अशा पद्धतीने आणि जर बिबट्याला असं भासवलं की तुझ्या त्याच्यापेक्षा आपला आकार मोठा आहे आणि एक मोठा आपण प्राणी आहोत तर बिबट्याचा आपल्यावर हल्ला करण्याची शक्यता खूप कमी होऊन जाते दुसरी गोष्ट म्हणजे जसं अरुण अय्यर यांनी सांगितलं की तुम्ही आवाज करा टाळ्या वाजवा मोठ्याने बोला याच्यामुळे पण बिबट्याला समजेल की आपल्यापेक्षा इथे जास्त संख्येने लोक आहेत आणि तो निघून जाईल त्याच्यावर हल्ला करणं किंवा पॅनिक होण्याचं तिथे कारण नाही आहे तर हा सगळ्यात महत्त्वाचा एक मुद्दा त्यांनी सांगितलेला आहे आणि दुसरं की बिबट्याचा संचार शहरात कशा पद्धतीने होतो त्याच्यावरही आपल्याला माहिती मिळाली तर अय्यर सर यांनी